आसमान में छुपा राज। क्या बिजली हमारी अगली बड़ी पावर सोर्स हो सकती है? सोचो, एक बिजली की कड़क की एनर्जी को हार्नेस करना, एक कड़क में कितना दम होता है? लगभग 5 बिलियन जूल्स। इतनी एनर्जी से तो पूरा घर 1 महीने तक चल सकता है। लेकिन इसे कैप्चर करना इतना आसान नहीं है। हमें सुपर स्टोरेज टेक्नोलॉजी और बहुत सारे बिजली के तूफान चाहिए। तो अभी ये प्लैनेट को पावर नहीं दे सकता अभी के लिए, लेकिन ये आइडिया क्यूरियोसिटी तो जगाता है। आप क्या सोचते हैं? और भी ऐसे ही साइंस के कमाल के बारे में जानने के लिए हमें फॉलो करो।